अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं मेरा नाम है हरदीप शाह और आप देख रहे हैं हरदीप शाह व्लॉग्स। तो आज के पहले आपने मेरी तरह तरह की वीडियो यूट्यूब पे देखी होंगी और आज के बाद मैं व्लॉग्स बनाना शुरू कर रहा हूँ। तो अगर आपको मेरे व्लॉग्स अच्छे लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपकी भरपूर सपोर्ट की ज़रूरत है मुझे और इंशाल्लाह ताला आपको व्लॉग्स बना के दिखाएँगे और आपको मज़ा भी आएगा। तो चलते हैं व्लॉग की तरफ। आज मैं ना काफ़ी दिन बाद नानों की तरफ गए थे तो मेरे मामू फौत हो गए थे गुज़ारिश से, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम पे जगह अता फरमाए। तो बाइक्स मेरी वैसे ही खड़ी है तो मैंने सोचा जब मैं बाइक को धुला के आऊँ। आज हमारा व्लॉग बाइक को धुलाने में है। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। लो जी, हमने बाइक निकाल ली है, अब हम जा रहे हैं। ये देखें काफ़ी गंदी हुई है तो काफ़ी देर से मैंने निकाली नहीं बाहर, तो आज मैं इसे धुला के लाता हूँ। मैं धुलाने जा रहा हूँ इसे आज। मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज काफ़ी दिनों बाद मैं बाइक धुलाने जा रहा हूँ। आपको दिखाता हूँ उधर जाके कि क्या होता है। लो जी, हम रवाना हो रहे हैं, अब हम जा रहे हैं। तो उधर जाकर मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मुझे बताएं कि मैं व्लॉग्स बनाऊँ कि ना बनाऊँ। अभी मेरी धुल रही है और मुझे मेरा एक दोस्त मिल गया जो मेरे साथ 10th स्टैंडर्ड में पढ़ता था। और भाई क्या हाल है, ठीक हो आप? ये देखें बाइक अभी मेरी धुल रही है। अभी तक मेरी बाइक पूछ रहे हैं उनसे कि भाई हमारी बाइक करते हैं कि नहीं। वो कह रहे हैं अभी करते हैं आपकी बाइक को। जब अब देखते हैं बाहर आती है तो फिर आपको इसकी कंडीशन भी दिखाएंगे। मेरे फेस पर काफ़ी अंधेरा आ रहा है। ये हमारी बाइक देखें धुल रही है जी, काफ़ी रश लग गया है मेरे बाद। अभी भी मेरी बाइक चमकना शुरू हो गई है तो अभी तो इस पर शैम्पू भी लगना है। माशाल्लाह, ये तकरीबन मैंने 1.5 हफ्ते पहले ली है तो अभी इसकी रनिंग है 438 किलोमीटर। तो इसकी कंडीशन काफ़ी ख़राब हो गई थी जिसकी वजह से ये मसला बना है। इसमें मैंने ब्लूटूथ सिस्टम लगाया हुआ लाइटिंग वाला। ये अब उसे ना अब देखें शैम्पू लगना शुरू हो गया है। मैंने लाइटिंग वाला सिस्टम लगाया है ब्लूटूथ। ओहो सॉरी सरफ। बाइक को अब मेरी शैम्पू लगना शुरू हो गया है। आज तो काफ़ी टाइम हो गया। आज का मौसम भी बहुत हसीन है। मैंने सोचा बाइक धुलाने आ जाते हैं भी कुछ तो वाला हुआ है। सर्दियाँ आ गई हैं, अब इनको भी सर्दी लगना शुरू होनी है। गाड़ी अभी रेडी हो रही है, जब बाहर आएगी पापा ये मेहनत कर रहे हैं दिखाएंगे।
बाइक तो मेरी काफ़ी प्यारी लगने लग गई है। मेरे फेस पे काफ़ी अंधेरा आ रहा है, मैं बाहर की तरफ नहीं हूँ, इसलिए बाइक मेरी रेडी होकर बाहर आ गई है। तो बाइक की कंडीशन आपको कैसी लगी? अगर बाइक की कंडीशन अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला हम रोज़ाना ऐसी व्लॉग्स वगैरह बनाते रहेंगे अगर आप सपोर्ट करोगे। तो अब ये मेरी बाइक पे कपड़ा मारेंगे वो, तो इसके साथ पानी वगैरह खुश्क हो जाता है। जैसे इंसान अपनी केयर करता है वैसे चीज़ों की भी हिफाजत करनी चाहिए। ये भाई खुश्क कर रहे हैं मेरी बाइक को और उन्होंने अच्छे तरीके से करेंगे। मैं उनको कह देता हूँ भाई अच्छे तरीके से करना। अब हम वापस जा रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।